आसंता 24 घंटा मध्य राज्यर विभिन्न जिले में प्रबल वर्षा तेबे आंचलिक पाणीपाग विभाग देला सूचना आसंतु देखिबा केउ सब जिला को रही अधिक वर्षा संभावना। तेबे वीडियोटी को देखिया पूर्व प्रथमे चैनल को सब्सक्राइब कर नियंतु आ पाखरे आसुथिबा बेल आइकन टी को बजि दियंतु आ आपनक अंचल रे आज केते मात्रा रे वर्षा होईछि निहाती हमकु वीडियो माध्यम रे जणांतु। एठारे मो WhatsApp नंबर टी शो करूछि एही नंबर रे आपनक अंचल रो स्थिति विषय हमकु अवगत करांतु। तेबे आसंता 24 घंटा मध्य राज्यर विभिन्न जिले में प्रबल वर्षा संभावना रही भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर प्रकाश पाई जिलागुड़िक मध्य रही पुरी, खोर्धा, जगतसिंहपुर, केन्द्रापड़ा, भद्रक, बालेश्वर, कटक, सुंदरगढ़, जगतसिंहपुर, संबलपुर, बरगढ़, मालकानगिरी और कोरापुट आदि रही जिलागुड़ी प्रबल वर्षा येलो वार्निंग जारी सहित आसंता 24 घंटा मध्य राज्य में बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, कटक, जगतसिंहपुर, पुरी, खोर्धा, नयागढ़, गंजाम, गजपति, केन्दुझर, मयूरभंज, ढेंकानाल, कंधमाल, सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, संबलपुर, बरगढ़, मालकानगिरी और कोरापुट आदि जिले में वज्रपात आशंका वर्षा संभावना थिबा नै भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर प्रकाश पाई। एजावत नयागढ़ रे सर्वाधिक 37.0 डिग्री सेल्सियस तापमात्रा थिबा बेले फुलपाणी रे सर्वनिम्न 16.5 डिग्री सेल्सियस तापमात्रा रही। तेबे यह वर्तमान समय सबुठारु बड़ खबर आसंता 24 घंटा मध्य राज्य में प्रबल वर्षा। तेबे आपणक अंचल में आज केते मात्रा रे वर्षा होईछि कि नाही निहाती हमकु कमेंट सेक्शन में जणांतु। आ जदि आपणक अंचल में वर्षा होईछि हमकु वीडियो करी पठांतु। एठारे मो WhatsApp नंबर टी शो करूछि एही नंबर रे आपणक अंचल स्थिति विषय हमकु अवगत करांतु। से पर्यंत चैनल को सब्सक्राइब करके पाखरे आसुथिबा बेल आइकन टी को बजि दियंतु। वीडियो टी को लाइक कमेंट से निश्चिंत करंतु। मो रहिली नमस्कार।